खेलो तुम, हमसे खेलेगो? मर जाएंगे यार, थोड़ा समय रुके खेलना भाई। ओ माय गॉड, क्या हो गया? ये कैसे हो गया? ये कैसे हो गया? और टारगेट लेंगे हम, पॉइंट 600-700 लेने का कोशिश करेंगे, देखते हैं क्या होता है। ये हाँ यार, स्पीड 3.347 किलोमीटर प्रति घंटा की ओर से बढ़ रही है मेरी बाइक। आने वाली गाड़ी को पीछे करेंगे। ये रास्ता दिख नहीं रहा है, तो इसीलिए मैंने ब्रेक ले लिया है और आगे बढ़ रहे हैं। रास्ता नहीं दिख रहा है मुझे। हाँ, थोड़ा सा रास्ता दिखा तो मैंने फौरन निकलने की कोशिश की और मैंने निकल चुका हूँ। आगे कितनी न उससे ज़्यादा। ओ माय गॉड, अभी तो मैं मर जाता हूँ। और भाई बच के चलो, नहीं तो मैं तो तेरे को तो उड़ा डालूंगा। ये हम लोग गाइस बता सकते हैं कि मैं कैसे खेल रहा हूँ। अच्छा खेल रहा हूँ तो लाइक और सब्सक्राइब करें, अगर नहीं खेल रहे हैं तो बेल आइकन को जोर से दबाइए।